दोस्तों ये रैम है, ये 2 GB का DDR3 रैम है। इसमें डाउट था कि ये मतलब फॉल्ट है इसके अंदर, मतलब कुछ ख़राब हो गया है, पीसी ऑन नहीं हो रहा था। तो इसके लिए हमने ये नया ख़रीद के लाया 8 GB का DDR3 का रैम। ये भी स्टारलाइट का कंपनी का है, 8 GB DDR3। तो इसको हम लगा करके देखते हैं पीसी में कि ये ऑन होता है कि नहीं। यहाँ पे मेरा पीसी खुला हुआ पड़ा हुआ है। ये पीसी है, अंदर का सीपीयू का बोर्ड है, ये मदरबोर्ड बोलते हैं इसको। इधर हार्ड डिस्क है और यहाँ पे एक एसएसडी लगाया है हमने। एसएसडी के अंदर विंडोज़ को इंस्टॉल किया हुआ है और हार्ड डिस्क में हमने जो भी डेटा रखना है वो हार्ड डिस्क में रखेंगे। वैसे ये मेरा नहीं है, कस्टमर का है। मैं इसे देख रहा हूँ, इसको रिपेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी इसको रैम को लगाएंगे, पीसी ऑन नहीं हो रहा था, अभी रैम को लगाएंगे और देखते हैं ऑन होता है कि नहीं। 2 GB वाले को अभी फ़िलहाल इधर रखते हैं और ये 8 GB वाले को लगाते हैं। इसका रैम का यहाँ पे स्लॉट होता है, ये वाला 2 स्लॉट जो है वो रैम का है। तो उसमें से एक स्लॉट में हम लगा देंगे, इसको फिक्स कर देंगे। लॉक रहता है लगाने का, इस तरह से लगाते हैं, इसको ज़ोर से दबा देंगे और ये रैम लग चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे रैम मैंने लगा दिया है और इसको साइड से लॉक कर दिया है अच्छे से। ये लॉक होना अच्छा से ज़रूरी है, अगर थोड़ा सा भी लूज़ रहेगा तो पीसी ऑन नहीं होगा और चलते चलते बंद हो जाएगा। कुछ भी एरर आ सकता है, साउंड कर सकता है, बीप कर सकता है। तो मैंने लगा दिया, अब पीसी को ऑन करते हैं। लाइन दिया हुआ है, सब कुछ किया हुआ है। देखिए फ़ैन ऑन हो गया है। अब चलते हैं मॉनिटर की तरफ। तो ये देखिए पीसी मेरा ऑन हो रहा है, विंडोज़ 10 इंस्टॉल है। और ये देखिए पीसी मेरा इंस्टॉल ऑन हो चुका है। इसका मतलब रैम में फॉल्ट था या फिर हो सकता लूज़ था। ये देखिए पीसी ऑन हो गया है। तो इस तरह से कभी आपको लगे कि पीसी ऑन नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि रैम में आपका फॉल्ट है, ठीक है। तो आप रैम चेंज करके भी देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। थैंक यू।